Good morning, students. Today I am going to explain poem Rain on the Roof. तो हम आप लोगों को आज ये पोयम रेन ऑन द रूफ पढ़ा रहे हैं, छत पर वर्षा, जिसके पोएट हैं कोट्स किन्ने। तो ये पोयम क्या है, किसके बारे में इसको पढ़ते हैं। व्हेन द स्काई इज कवर्ड विद डार्क क्लाउड्स एंड इट स्टार्ट्स रेनिंग, हैव यू एवर लिसन टू द पैटर ऑफ सॉफ्ट रेन ऑन द रूफ। जब आसमान में काले बादल छाए रहते हैं और वर्षा होने लगती है, क्या कभी तुमने छत पर हल्की वर्षा की ध्वनि को सुना है। What thoughts flashed through your mind as you heard this melody of nature? जब तुमने वह प्रकृति का संगीत सुना हो तो तुम्हारे मस्तिष्क में क्या विचार आए। रीड द पोएम टू फाइंड आउट व्हाट द पोएट ड्रीम्ड ऑफ व्हाइल लिसनिंग टू द रेन। कविता को पढ़ो और खोजो कि वर्षा के इस संगीत को सुनकर कवि ने क्या स्वप्न बुना है। तो ये पोयम जो है वो इसमें हम पढ़ते हैं कि जब वर्षा होती है तो हमको म्यूजिक सुनाई देता है, तो उसमें कवि कौन से स्वप्न बुन रहे हैं। तो चलिए पोयम स्टार्ट करते हैं। व्हेन द ह्यूमिड शैडोज होवर ओवर ऑल द स्टेरी स्फेयर्स एंड द melancholy darkness gently weeps in rainy tears, what a bliss to press the willow of a cottage chamber bed and lie listening to the patter of the soft rain overhead। तो पोएम क्या कह रही है कि व्हेन द ह्यूमिड शैडोज ओवर ओवर ऑल द स्टेरी स्फेयर्स, जब बादलों की नम परछाइयां तारों को ढक लेती हैं, एंड द मेलंकोली डार्कनेस जेंटली वीप्स इन रेनी टीयर्स, और उदास अंधेरा धीरे धीरे वर्षा रूपी आंसुओं से बहता है। वाट ए ब्लिस टू प्रेस द पिल्लो ऑफ ए कॉटेज चैम्बर बेड, तब एक कुटिया के कमरे में तकिए में सिर घुसाए लेटना कितना मजा देता है। एंड लाई लिसनिंग टू द पैटर ऑफ द सॉफ्ट रेन ओवरहेड, और लेटे हुए छत पर पटपट आवाज सुनकर बिस्तर पर पड़े रहना कितना मधुर लगता है। Second paragraph, every tinkle on the shingles has an echo in the heart, and a thousand dreamy fancies into busy being start, and a thousand recollections weave their air threads into woof as I listen to the patter of the rain upon the roof। तो सेकेंड पैरे में पोएट कह रहे हैं कि Every twinkle on the shingles has an echo in the heart। छत पर लगी टाइल्स पर जब बूंद गिरती है, and a thousand dreamy fancies into busy being start, तो उसकी ध्वनि से हृदय में एक स्वप्निल कल्पनाएं उठने लगती हैं। And a thousand recollections weave their air thread into woof, और हजारों स्मृतियां उनके वायु के साथ ताना बाना बुनने लगती हैं। As I listen to the patter of the rain upon the roof, तो जब मैं छत पर वर्षा की पटपट आवाज सुनता हूँ। तो पोएट यहाँ कह रहे हैं कि छत पर लगी टाइल्स पर जब बूंदें गिरती हैं तो हृदय में बहुत सारी कल्पनाएं उठने लगती हैं, और हजारों स्मृतियां उनके वायु के साथ ताना बाना बुनने लगती हैं, अर्थात मन में पुरानी स्मृतियां ताजी होने लगती हैं जब मैं छत पर वर्षा की पटपट आवाज सुनता हूँ। अब थर्ड पैरा में पोएट बोल रहे हैं कि नाउ इन मेमोरी कम्स माई मदर एज शी यूज्ड इन ईयर्स अगोन टू रिगार्ड द darling dreamers ere she left them till the dawn. Oh, I feel her fond look on me as I listened to this refrain, which is played upon the shingles by the patter of the rain। तो थर्ड पैरे में पोएट बोल रहे हैं कि नाउ इन मेमोरी कम्स माई मदर, अब माँ मेरे स्मृति पटल पर उभरती हैं, एज शी यूज्ड इन ईयर्स अगेन, जैसे कि वे बीते वर्षों में थी। टू रिगार्ड द डार्लिंग्स ड्रीमर्स एर शी लेफ्ट देम टिल द डन, वह हमारे भाई बहनों को सपने देखती और निहारती थी। ओ आई फील हर फॉन्ड लुक ऑन मी, और
वे मेरे ऊपर प्यार भरी दृष्टि डालती थीं। एज आई लिस्ट टू दिस रिफ्रेन, और जैसा कि वे कविता की पंक्तियों के दोहराव देते हैं, which is played upon the shingles by the patter of the rain, जो कि मैं छत पर टाइल्स पर वर्षा की पटपट आवाज को महसूस करता हूँ। इस तरह से इस पोयम में पोएट जो है वो वर्षा की बूंदों में स्मृतियों की खोज कर रहे हैं, अपनी पुरानी स्मृतियों को याद कर रहे हैं। और ये आप लोग को क्लियर हो गया होगा। थैंक यू।